हे गाइस, क्या आपके स्क्रीन पर वॉइस चल रहा है? जैसे कि स्क्रीन पर कहीं भी आप टच करते हैं तो वॉइस आता है, आवाज़ आता है और इससे आप बहुत परेशान हैं। आप सोच रहे हैं कि आपका फ़ोन ख़राब हो चुका है। सो गाइस, मैं आपको बता दूं कि आपका फ़ोन ख़राब नहीं हुआ है, बस छोटा सा सेटिंग हो गया है। उसको आप सही करने के लिए इस वीडियो को फुल वॉच कर सकते हैं। आपको इस वीडियो में पता चलेगा कि कैसे आप उसे सुधार सकते हैं। जैसे कि देखिए, मेरा स्क्रीन पर मैं कहीं भी टच करूं तो एक आवाज़ आएगा। जैसे देखिए, यहाँ पर आवाज़ आ रहा है। मैं आपको दिखा दूं करके। यहाँ पर क्रोम पर टच कर रहा हूं तो क्रोम बोलेगा। और जैसे ये अरे चुप जैसे ये एकदम मतलब भेजा ख़राब कर देता है। जैसे अगर लग जाता है ये सेटिंग तो इसे कैसे यूज करना है, कैसे चलाना है और कैसे बंद करना है, ये सारा मैं इस वीडियो में बताऊंगा। बस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। जैसे कि ये देखिए, यहाँ पर ग्रीन कलर का एक वो बन के आ गया है। जहाँ पर आप टच करेंगे वहाँ पर बनकर आएगा आयताकार, मतलब पूरा कवर करके उसे ही पढ़कर बताता है। जैसे यहाँ पर कुछ भी स्क्रीन पर टच कर रहे हैं, चुप, कुछ भी मतलब एक बार स्क्रीन पर टच कर देंगे तो ये चुप हो जाएगा। मैंने जैसे टच किया ऐसे ही आप अब इसे चलाना कैसे है फ़ोन को? ऐसे तो चल नहीं पाएगा। ऐसे जहाँ टच करेंगे तहाँ बोलेगा, तो ऐसे तो चल नहीं पाएगा। तो चलाना कैसे है आपको? आपको अब 2 उंगली से चलाना है। जैसे यहाँ पर अगर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर अब यहाँ पर टच करना है। कोई भी मतलब ऐप को खोलना है तो उस पर डबल टैप करना होगा। ऐसे डबल टैप मैंने किया तो ऐप्स पर आ गया। ऐप्स पूरा आ गया कि नहीं? अब ऐसे करने पर तो चल नहीं रहा है। तो इसे ऊपर करने के लिए आपको ऊपर करने के लिए डबल उंगली का इस्तेमाल करना होगा। जैसे डबल उंगली से आप ऐसे ऊपर करेंगे तो देखिए ऊपर हो रहा है कि नहीं? ऐसे ही ऊपर भी होगा। चुप, ऐसे बोलने लगता है तो एकदम खोपड़िया मान लीजिए एकदम ख़राब हो जाता है। लेकिन चलिए, क्या है कि किसी से गलती हो जाता है, गलती से सेटिंग लग गया है तो अब इसे हटाना कैसे है मैं आप लोगों को बिना समय गंवाए बताता हूँ। तो डबल उंगली आपको लेना है और या फिर इस ऐप में अपना सेटिंग खोज लेना है। तो मैं डबल उंगली से सेटिंग डायरेक्ट ला ले रहा हूँ, ऊपर से या फिर नीचे से आता है। आपके फ़ोन में जैसे आए आप सेटिंग में जाइए। जैसे डबल उंगली से मैंने ऊपर से नीचे किया, जो नीचे करने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग दिख रहा है। आप में जहाँ भी सेटिंग हो आप वहाँ से अपने सेटिंग में जाना है। मैं यहाँ पर डबल टैप करके सेटिंग में जाता हूँ। जो डबल टैप करने के बाद सेटिंग में मैं आ चुका हूँ। आपका जैसे ऐसे होगा। और उसके बाद फ्रेंड्स, आपको इसमें एक सेटिंग जो खोजना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर आपको एसेसिबिलिटी खोजना है। एसेसिबिलिटी कहीं दिखेगा तो वही खोजना है और आप में ऊपर ही मिल जाएगा या फिर अंदर मिलेगा किसी और सेटिंग के अंदर। जैसे मैं बता दूं कि मेरे में कहाँ दिख रहा है। आप यहाँ पर पढ़ते चले जाइए। यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में देखिए, इस वाले में देखिए, यहाँ पर आपको सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क दिख रहा है। और इसमें नीचे आप देखेंगे तो मोबाइल डाटा और डेटा सेटिंग दिख रहा है कि मतलब इसके अंदर क्या सेटिंग्स हैं। तो ऐसे ही आप देखते चले जाइएगा। यहाँ पर आपको डबल उंगली से करके ऊपर भी करना है और करते करते जाएंगे। आपको इसमें सब में देखते जाना है आराम से। तो मेरा एसेसिबिलिटी कहाँ पर है? यहाँ पर मेरा टेक्नो फ़ोन है। तो टेक्नो फ़ोन में यहाँ पर स्मार्ट असिस्टेंट में यहाँ पर नीचे देखिए, यहाँ पर यहाँ पर स्मार्ट असिस्टेंट, इसमें आपको यहाँ पर दिख जाएगा बहुत सारा ऑप्शन है। यहाँ पर देखिए,
इसी में आपको दिखेगा एक एसेसिबिलिटी भी है, तो इसी पर मैं इसके अंदर जाता हूँ। इसके अंदर मिलेगा मुझे एसेसिबिलिटी का ऑप्शन, तो उस पर डबल टैप करना है। ऐसे डबल टैप करने के बाद आपको सबसे नीचे देखिए यहाँ पर एसेसिबिलिटी दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए देखिए इसमें ये बता रहा है कि एसेसिबिलिटी स्क्रीन रीडर है, मतलब इस सेटिंग को आप ऑन करते हैं तो स्क्रीन पर जहाँ भी टच करेंगे रीड करके ये बताएगा कि ये क्या लिखा है। तो ये ऑप्शन इसलिए दिया गया है कि आप मतलब कोई अंधा व्यक्ति हो वो भी इस फ़ोन को चला सकता है इसके मदद से। तो फ्रेंड्स इसे आप तो इससे परेशान हैं, तो आप तो इसको बंद करना चाहते हैं तो यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। चलिए बंद करके दिखा दे रहा हूँ, मैं भी बहुत इससे परेशान हूँ। तो इस पर डबल टैप करना है। जो डबल टैप करने के बाद फ्रेंड्स आप 2 उंगली से ऊपर या फिर यहाँ पर देखिए टॉक बैक दिख रहा है, इस पर क्लिक करना होगा। आप में टॉक बैक कहीं दिखेगा, आपको वहाँ पर क्लिक करना है, या फिर आप में जो ऑप्शन ऑन होगा उसे ऑफ कर देना है। तो मैं टॉक बैक में क्लिक करता हूँ। यस, इस पर शांत ये नहीं होता है, जहाँ पर क्लिक करो तहाँ बोलते रहता है पक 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 पक। ये भेजा एकदम मतलब, चलिए वो सब छोड़िए, चलिए यहाँ पर डबल टैप करना है, इसके अंदर जाना है। और जो उसके बाद यहाँ पर देखिए एक मेरा ऑप्शन ऑन है टॉक बैक वाला। टॉक बैक मतलब जो रीड करेगा स्क्रीन को। तो यहाँ पर आप देखिए यूज कर रहा है इस सर्विस को, तो इसे यहाँ पर ऑफ पर क्लिक करके जो इस पर डबल टैप करके इसे स्टॉप ऐसे आएगा। जो चुप हो गया। तो इसके बाद यहाँ पर ऐसा आएगा, उस पर आप उस जो फिर से मैं दिखा दूं कैंसिल, जो इस पर जो ये ब्लू कलर का दिख रहा है यहाँ पर, ये जो इस पर आपको क्लिक करना है डबल ऐसे। जो डबल क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए स्टॉप दिख रहा है ग्रीन कलर का, तो इस पर क्लिक करना है एक बार। जो उसके बाद आपको यहाँ पर डबल टैप करना है। देखिए ऑफ हो गया। अब देखिए मैं जहाँ भी क्लिक करूँगा कुछ नहीं बोलेगा। यहाँ पर मैं टॉक बैक जहाँ लिखा है इस पर ये तीर है ब्लू कलर का, तो इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए कुछ नहीं बोलेगा। फिर इस पर भी मैं एसेसिबिलिटी जहाँ लिखा है और इस पर क्लिक करता हूँ। तो इस पर क्लिक करने से पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मेरा एक, चलिए ये नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, एक सेटिंग और है, इससे रिलेटेड बहुत सारे फीचर इसमें मिलते हैं, वो सब मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करिए और चैनल को सब्सक्राइब किए रहिए कि आपको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मेरे सारे वीडियो का मिलता रहे। आपका अगर काम हुआ है तो आप थैंक्स लिखकर कमेंट में जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। और फ्रेंड्स अगर आप का काम नहीं हुआ है तो आप दूसरे फ़ोन से, जिस फ़ोन में मुझे देख रहे हैं उस फ़ोन से आप इंस्टाग्राम पर जाइए और सर्च कीजिए नवीन का टेक सर्च करने के बाद फ्रेंड्स जो मेरा चैनल का नाम है वही इंस्टाग्राम पर सर्च करिए और उसके बाद वहाँ पर मैसेज करिए मुझे, तो मैं आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और आपका जो ये एसेसिबिलिटी वाला ऑप्शन चालू हो गया है, ये जो गड़बड़ी हुआ है आपके फ़ोन में, वो मैं सही ज़रूर करूँगा। 100% आपको रिप्लाई मिलेगा और सही भी मैं करूँगा। सो फ्रेंड्स वैसे तो मुझे लगता है कि समझ में आ ही गया होगा, और इससे रिलेटेड मैं और भी सेटिंग बताऊंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए आपको मैं दिखा दूं, यहाँ पर काट कर कुछ भी मैं टच कर रहा हूँ, यहाँ पर एकदम बाहर आ रहा हूँ, अब एकदम फटाक से काम कर रहा है। और देखिए ये देखिए कुछ भी मैं कर रहा हूँ कुछ नहीं हो रहा है, वो बंद हो चुका है ऑप्शन। ऐसे ही आप कर सकते हैं बंद। थैंक्स फॉर वॉच माई वीडियो, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।